أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعذلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. اے ایمان والو، تم کو یہ بات حلال نہیں کہ عورتوں کے مال یا جان کے جبرن مالک بن جاؤ، اور ان عورتوں کو اس غرض سے مقید مت کرو کہ جو کچھ تم لوگوں نے ان کو دیا ہے اس میں کا کوئی حصہ وصول کر لو، مگر یہ کہ وہ عورتیں کوئی صریح ناشائستہ حرکت کریں، اور ان عورتوں کے ساتھ خوبی کے ساتھ گزران کرو، اور اگر وہ تم کو ناپسند ہو تو ممکن ہے کہ تم ایک شے کو ناپسند کرو اور اللہ تعالیٰ اس کے اندر کوئی بڑی منفعت رکھ دے. اس صورت کے اندر عورتوں کے حقوق کے بارے میں بیان کیا گیا ہے، اور یتیم بچوں کے بارے میں بیان کیا گیا ہے، بیچ میں توبہ اور اس کی توبہ کی قبولیت کی شرطیں بیان کی گئی تھی. اب اس آیت کریمہ کے اندر بھی جاہلیت کے زمانے میں عورتوں کے ساتھ جو ظلم و زیادتی کی جاتی تھی اس کا سد باب کیا گیا ہے. یہ آیت نمبر 19 جو پڑھی گئی، اس کے بعد 20 اور 21 تین آیتوں میں زمانہ جاہلیت میں کفار جو عورتوں کے ساتھ ظلم و زیادتی کرتے تھے اس کے بارے میں گاہے بگاہے بیان کرتا رہتا ہوں کہ مختلف قسم کے طریقے ان کے یہاں عورتوں کو ظلم و زیادتی کا نشانہ بنانے کے تھے، اور وہ ستاتے ہی رہتے تھے. ایک تو ان کے ساتھ یہ ظلم و زیادتی کرتے تھے وہ لوگ کہ اگر اس کا شوہر مر گیا، کسی عورت کا شوہر مر گیا، تو ان عورتوں کو وہ لوگ وراثت میں حصہ نہیں دیتے تھے، اور ایک یہ کرتے تھے کہ اس کا دین مہر بھی نہیں دیتے تھے، اور اس کے ساتھ یہ کرتے تھے کہ اس کو دوسری جگہ نکاح کرنے کی اجازت بھی نہیں دیتے تھے. یہاں تک کہ وہ بیچاری گھٹ گھٹ کر یا تو مر جاتی تھی یا کچھ پیسے وغیرہ دے کر کے اپنی رہائی کے راستے نکالتی تھی. نکاح ثانی ان کے یہاں کرنا معیوب سمجھا جاتا تھا، اور یہ نکاح ثانی آج بھی ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، ان ممالک میں آج بھی نکاح ثانی کو معیوب سمجھا جاتا ہے. جاہلیت کے زمانے میں بھی اگر کسی کا شوہر مر جاتا تو اس کے ساتھ وہ ظلم زیادتی کرتے کہ ان عورتوں کو دوسری جگہ نکاح بھی نہیں کرنے دیتے، اور اگر کبھی نکاح کرنے دیتے تو مال لے کر کے ان کو، مال ان سے جس سے وہ نکاح کرنا چاہتی اس سے مال لے کر کے وہ لوگ نکاح کرتے بطور رشوت کے، پیسے لے لیتے. اور یہ بھی ایک ظلم ان کے ساتھ ہوتا تھا کہ اگر کسی کا شوہر، کسی عورت کا شوہر مر گیا تو اس عورت کا سوتیلا بیٹا، یعنی اس کے شوہر کی جو دوسری بیویوں سے جو اولاد تھی، کتنی بڑی زیادتی ہوتی تھی عورتوں کے ساتھ، اس کا سوتیلا بیٹا شوہر کے مرنے کے بعد آ کر کے اپنی سوتیلی ماں کے سر پر ہاتھ رکھ دیتا تھا. اب گویا کہ وہ اس کی ملکیت ہو گئی، اب کوئی دوسرا اس کے اوپر قبضہ نہیں کر سکتا. سوتیلا بیٹا سوتیلی ماں کو اپنے نکاح میں رکھ لیتا تھا. تو اس طریقے سے ظلم و زیادتی اس کے ساتھ ہوتی تھی. تو میں نے ایک بات کہی ابھی کہ بر صغیر ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش میں بھی نکاح ثانی کو معیوب سمجھا جاتا. ہندوؤں کے یہاں تو ہے ہی ہے، اگر آج نکاح ایک عورت کا ہوا، 4 دن کے بعد اس کا شوہر فوت ہو گیا، اب پوری زندگی وہ گھٹ گھٹ کر کے مر جیے گی، نہ تو جیے گی نہ تو مرے گی، یا تو جو ہے اور شناسائی کر کے، غلط تعلقات کر کے وہ اپنی زندگی گزارے گی. نکاح ثانی کا تصور کافروں یہاں نہیں ہے، وہ نہیں کرتے نکاح ثانی، اسی سے مسلمانوں کے یہاں بھی اثرات آئے. اس کی وجہ کیا ہے میں بتا دیتا ہوں، ایک بات آئی ہے بتا دیتا ہوں کہ ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش یہ تو کافروں کا ملک تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بعض صحابہ کرام بمبئی کے ساحل پر اترے اور یہاں دعوت و تبلیغ کا کام انجام دیا. بعض صحابہ کرام آئے، ان کے آنے کا کتابوں کے اندر، تاریخ کے اندر ثبوت ملتا ہے. اس کے بعد پھر 94 ہجری میں غالباً محمد ابن قاسم، جس کی عمر صرف 16 سال تھی، 16 سال کی عمر میں 6,000-7,000 کا لشکر لے کر کے سندھ کے ساحل پر اترے، اور ہندوستان کے بہت بڑے علاقے پر انہوں نے قبضہ کر لیا.
जाहिर बात है बहुत सारे काफिर मरे भी और बहुत सारे काफिरों की औरतें बीवियां बेटियां मुसलमानों के पास आई, तो उसके साथ मुसलमानों का मामला क्या बांदियों जैसा और जो मर्द थे उनके उनके साथ गुलामों जैसा मामला किया जाता था। तो बहुत सारी औरतों ने ईमान कबूल किया, ईमान कबूल करने के बाद मुसलमानों के निकाहों में वो औरतें आई। तो कहते हैं ना बचपन की आदत बचपन में नहीं जाती, तो उनके मुल्क के अंदर जो बुराई के असरात थे, बहुत सारी रस्म व रवाज, मिसाल के तौर पर कोई मर गया 3 दिन का खाना, 40 दिन का खाना, साल का खाना, बहुत सारे रस्म व रवाज जो हिंदुओं के यहाँ से हमारे यहाँ दाखिल हो गए। हमारे यहाँ इस्लाम में ये सब नहीं है रस्म व रवाज, इन चीज़ों का कोई तसव्वुर नहीं, कोई हुक्म नहीं। कोई मर गया तो उसके लिए इशार सवाब करना है, खाना खिलाना, ये हिंदुओं का रस्म व रवाज है, उनके यहाँ से हमारे यहाँ ये चीज़ें आई हैं। तो जब वो औरतें और उनकी औरतें जब निकाहों में आई, तो जो काफिरों के रस्म व रवाज से धीरे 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 उन रस्म व रवाज को मुसलमान बच्चों जो उनके जरिए से औलाद हुई, बच्चे पैदा हुए, उन बच्चों के जरिए से मुसलमानों के यहाँ भी रस्म व रवाज दाखिल होना शुरू हो गए। वही रस्म व रवाज आज भी मुसलमानों के अंदर पाए जाते, हिंदुआना रस्म व रवाज बहुत सारे आज से बहुत सारे इलाकों में मुसलमानों के यहाँ भी नारियल का फोड़ना दुकान शुरू कर रहे हैं, तो नारियल फोड़ करके कर रहे हैं। आज हमारे यहाँ भी बहुत सारे लोग, दीनदार लोग, मैंने बात वीडियो में देखा, बहुत सारे बड़ी बड़ी दाड़ियाँ हैं, बड़े बड़े ओहदों पर फाइज हैं मुसलमानों में, समाज में, माशरे में उनका एक मकाम है, लेकिन काफिरों यहाँ जा करके नारियल फोड़ रहे हैं, नारियल फोड़ करके जो किसी चीज़ का इफ्तिताह कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें कहाँ से आई, हिंदुओं के यहाँ से आई हैं, क्योंकि वो हिंदू औरतें जो मुसलमानों के निकाह में आई या मुसलमानों के घरों में आई, तो उनके जरिए से ये बुराइयां दर आ गईं, मुसलमानों के घरों में ये चीज़ें, ये रस्म व रवाज दाखिल हो गए। मौलाना सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह, एक बात आई है बता दूं, बार बार ये जहनों में बात नहीं आती है, आज से तकरीबन 150-200 साल पहले सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह और शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह, इन लोगों ने सिखों से जिहाद किया, अंग्रेजों से जिहाद किया, पाकिस्तान के इलाके में गए जहाँ सिखों ने मुसलमानों के साथ जुल्म ज्यादती कर जुल्म ज्यादती रवा रखी थी, वहाँ जाकर के सिखों से जिहाद किया, अंग्रेजों से जिहाद किया, तो इन अकाबरीन ने जिहाद किया। इसी सिलसिले में निकाह सानी का भी मसला आया कि भाई ये निकाह सानी क्यों नहीं कर रहे मुसलमान, ये तो मालूम नहीं। और देखिए आप, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 11 बीवियों में से सिर्फ एक बीवी क्या थी, वो कुंवारी थी, बाकी सारी बीवियां बेवा थी या तो मुतल्लका थी या तो जाहिलियत के ज़माने में तलाक दे दी गई थी। हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में आने से पहले 2 निकाह कर चुकी थी, 2 निकाह करके वो शौहर मर गए थे। जितनी भी बीवियाँ अजवाज मुतहरात थी, सारी बीवियाँ क्या थी, या तो बेवा थी या तो मुतल्लका थी। अगर ये मायूब होता तो हमारा भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों करते, क्योंकि जाहिलियत के ज़माने में ये रस्म व रवाज था, निकाह सानी को मायूब समझा जाता था, औरतों के हकूक़ को पामाल किया जाता था। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 25 साल के नौजवान भी कैसे नहायत खूबसूरत हसीन जमील, जिसके ऊपर चांद तारे भी रश्क करते हो, मलाइका भी रश्क करते हो, और जो हूर व गिनवा भी रश्क करते हो, इतना हसीन जमील कि अल्लाह ताला के यहाँ इतना हसीन जमीन का कोई तसव्वुर भी नहीं, बस आखिरी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, अल्लाह ताला ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना हसीन और जमीन बनाया था। इसके बावजूद भी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 25 साल की उम्र में 40 साल की बेवा, जिन्होंने दोपहर 2 शादियाँ कर रखी थी, उससे औलाद भी थी, इसके बावजूद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे निकाह किया, और निकाह करने के बाद 25 साल तक उनके साथ हुस्न खूबी के साथ ज़िंदगी गुजारी। और हज़रत खदीजतुल कुबरा को भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी मोहब्बत की, जान निसार बीवी का अपना पूरा माल, पूरी जान उन्होंने कुर्बान कर दी, पूरा माल कुर्बान कर दिया। इसके अलावा भी जितनी बीवियाँ थी, सारी बीवियाँ क्या थी, बेवा थी। तो सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने और शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने तहरीक चलाई। और एक मरतबा वाकया याद आया, एक मरतबा हज़रत शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह दिल्ली की जामे मस्जिद में निकाह बेवगान के बारे में तकरीर कर रहे थे, यानी बेवा औरतों के बारे में तकरीर कर रहे थे, भाई निकाह करना चाहिए, उसको नहीं छोड़ना चाहिए, ये जो है गलत रस्म व रवाज है, हिंदुआना रस्म व रवाज है।
तो एक आदमी उठा और उठ करके कहने लगा, हजरत मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ। तो हजरत शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह ने कहा, अच्छा ठीक है, आपकी बात मैं बाद में सुनूंगा। तकरीर उन्होंने ख़त्म कर दी। ख़त्म करके फुलत आए, फुलत वहाँ से दिल्ली से कुछ किलोमीटर पर है, फुलत आए और आ करके अपनी बहन जो बिल्कुल बूढ़ी हो गई थी, बिल्कुल बूढ़ी 70 साल बड़ी, हजरत शाह इस्माइल शहीद से बड़ी, आ करके अपनी पगड़ी उतार करके उनके कदमों में डाल दी और डाल करके कहा कि अगर मेरी बहन तुम चाहो तो मैं तकरीर कर सकता हूँ, तुम ना चाहो मैं नहीं कर सकता। तो बहन जो थी वो घबरा गई, क्या बात है, बताइए क्या बात है, आप ऐसी बात कर रहे, पगड़ी आपने ला करके मेरे कदमों में डाल दी, क्यों, ऐसा क्या हुआ। तो उन्होंने कहा कि बेवा औरतों के निकाह के ताल्लुक से मैं तकरीर कर रहा हूँ, तकरीर कर रहा हूँ लोगों में, तो तहरीक चला रहा हूँ, लोगों का जहन बना रहा हूँ। मैं तकरीर करने कर रहा था कि एक आदमी उठा और उसने उठ करके कहा कि हजरत मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ। तो मैं समझ गया कि वो इसी बारे में सवाल करना चाह रहा होगा। तो मैं आपके कदमों में पगड़ी रख करके आपसे मिन्नत समाजत करता हूँ कि आप निकाह सानी कर लीजिए, यानी दूसरा निकाह कर लीजिए। अगर आप निकाह नहीं करेंगे तो लोग क्या कहेंगे कि तुम दूसरों को तो तरकीब दे रहे हो, दूसरों के लिए तहरीक चला रहे, तुम्हारी बहन कुमारी बैठी हुई है, तुम अपनी बहन का निकाह क्यों नहीं करते। तो हजरत शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह ने फरमाया, बहन ये किसको मालूम कि तुम बूढ़ी हो, तुम्हारी उम्र हो गई है, लोग तो देखेंगे कि उनके घर में बेवा बहन बैठी हुई है, बस लोगों को ये मालूम, बूढ़ी है जवान है लोगों को क्या मालूम, तुम कर लो। तो ठीक है, मेरी ख्वाहिश तो नहीं है, मैं बिल्कुल बूढ़ी हो गई हूँ, आपकी मर्जी है, आप अगर करना चाहो तो कर दो। चुनांचे मौलाना अब्दुल हय साहब रहमतुल्लाह अलैह जो बड़े ही उनके जानिसार साथियों में थे, तहरीक जिहाद के वो एक रुकन थे, वो उनको बुलाया गया और बुला करके उनके साथ निकाह कर दिया गया और उसके बाद फिर तकरीर करने के लिए गए। हाँ भैया बताओ आपका क्या सवाल था। तो उन्होंने कहा, हजरत जो सवाल था उस सवाल का तो अमली जवाब मिल गया और मैं आपसे यही सवाल करना चाह रहा था, आपके घर में बहन बैठी हुई है और आप दूसरों को निकाह करने की तरकीब दे रहे हैं, आप तो पहले अपने घर की खबर लीजिए, अपनी बहन का निकाह कीजिए, निकाह आसानी कीजिए। आपने तो अमल से जवाब दे दिया कि मेरे सवाल करने पहले आप गए और आपने अपनी बहन का निकाह कर दिया। इसी तरीके से मौलाना कासिम नानुतवी रहमतुल्लाह अलैह का भी वाकया बयान किया गया कि उनके साथ भी ऐसे ही वाकया आया, वो घर गए और जा करके उन्होंने अपनी बहन को मना करके समझा करके निकाह सानी पर आमादा किया, उसके बाद फिर उन्होंने तकरीर की। तो ये जो रस्म रवाज बना हुआ है निकाह सानी का, निकाह सानी नहीं करना चाहिए, ये बिल्कुल गलत तसव्वुर है। सहाबा किराम तो जिहाद में कोई अगर औरत बेवा हो जाती या कोई तलाक दे देता तो जिहाद के मैदान में वहाँ भी वो लोग इद्दत गुजरने के बाद निकाह कर लेते थे। अगर औरतों को अगर कोई ऐसा मौका आया, बाद सहाबा किराम ने बहुत सारे सहाबा किराम ने वहाँ जंगे जंगो जिदार और कत्लो कताल के मौके पर भी निकाह किए। मुसलमान औरत बेवा अगर हो गई, किसी का शौहर मैदान जिहाद में शहीद हो गया, अब जाहिर बात है वो बेचारी मैदान जिहाद में है और मैं सफर में है तो वहाँ उसका कौन देखने वाला, कौन उसको उसका जो है उसकी रखवाली करने वाला। तो सहाबा किराम में से बाद सहाबा फौरन तैयार हो जाते थे और निकाह कर लेते थे ताकि ये बेसहारा ना हो, भटकती ना फिरे। बेसहारा अगर हो गई तो जाहिर बात है पता नहीं उनके साथ क्या मामला हो। तो काफिरों के यहाँ जो रस्म रवाज था कि वो लोग औरतों को निकाह सानी नहीं करने देते थे और अगर करने भी देते थे उससे पैसे लेते थे, उसका दैन महर के साथ ये भी होता था कि अगर किसी शौहर को औरत पसंद नहीं आती थी तो हुकूक उनके अदा नहीं करते थे, उनके खाने का पीने का रहने सहने का इंतजाम वो लोग नहीं करते थे, बस बेचारी यूं ही तड़पती रहती थी, न खाना है न पीना है न कपड़ा है न रिहाइश का कोई इंतजाम है। तो उनके साथ जो बहुत सारे जुल्म ज्यादती के तरीके उन्होंने इख्तियार कर रखे थे, उन तमाम तरीकों का सद्देबाप इन आयात के अंदर यानी सूरह निसा 19, 20, 21, मैंने तो आपके सामने 19 नंबर की आयत पढ़ी और उसके बारे में मैंने अभी पूरी बात भी नहीं कही, इंशाल्लाह कल थोड़ी सी बात कहूँगा। जो आखिर आयत में अल्लाह ताला ने एक बात कही है, वो बात ये कही है कि अगर तुमको कोई औरत ना पसंद हो तो कोई ज़रूरी नहीं कि एक चीज़ अगर ना पसंद है तो कोई उसकी कोई चीज़ पसंद ही ना हो, हर चीज़ उसकी ख़राब हो ऐसा नहीं हो सकता, कोई इंसान ऐसा नहीं हो सकता उसके अंदर सारी चीज़ें खराबी ख़राब हो, और कोई इंसान ऐसा भी नहीं हो सकता उसके अंदर सारी चीज़ें अच्छी अच्छी हो। अगर तुमको वो बीवी ना पसंद है, कोई ना कोई उसके अंदर खूबी होगी, कोई ना कोई कमाल होगा,
और एक जो उसके अंदर एक और जो मुस्तस्ना किया गया कि अगर कोई औरत बदखुल्क हो, बद जबान हो, बद अखलाक हो, शौहर की नाफरमान हो, उसके बारे में इंशाअल्लाह दो बातें कल अर्ज करूंगा। इसी आयत के दिमाग जिम्न में अल्लाह तआला से दुआ है कि अल्लाह तआला हम तमाम मुसलमानों की शरीयत मुतहरा पर मुकम्मल अमल पैरावी की तौफीक अता फरमाए। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभानक अल्लाह व बिहम्दिही।